एक विशाल रेगिस्तान में एक सफेद सांप रहता था। एक दिन उसने रेत में अपने अंडे दिए और पास ही आराम करने लगा। तभी वहां से एक छोटी लड़की गुजरी। उसने अंडों को देखा और चुपचाप दूर बैठकर उन्हें देखने लगी। कुछ ही देर में अंडों में हलचल होने लगी। छोटे छोटे सांप के बच्चे अंडों से बाहर आने लगे। लड़की हैरान होकर मुस्कुराई। तभी बड़ा सांप भी जाग गया। पहले तो वह डर गया, लेकिन जब उसने देखा कि लड़की बच्चों को नुकसान नहीं पहुंचा रही तो वह शांत हो गया। रेगिस्तान की सुनहरी रेत पर सांप ने लड़की को बहुत सारे पैसे दिए।